बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। प्रोग्राम कुरानी ख़ज़ाइन के साथ आप सबकी खिदमत में हाज़िर हूँ और उम्मीद करता हूँ कि मेरे तमाम बेटे बेटियाँ और बहन भाई खैरियत से होंगे। आज हम आपको खुश्क खांसी का रूहानी इलाज बताएंगे। अगर किसी को खुश्क खांसी की तकलीफ़ हो तो रोगने चंबेली ले लें। तरीक़ाकार इसका इस तरह करेंगे, 7 मरतबा आप दुरूद पाक पढ़ेंगे, फिर 7 मरतबा सूरा फातिहा पढ़ेंगे और 7 मरतबा आखिर में दुरूद पाक पढ़ेंगे और रोगने चंबेली के ऊपर फूंक मार देंगे, दम कर देंगे और बाद नमाज इशा रोज़ाना इस दम शुदा रोगने चंबेली यानी तेल से लेके थोड़ा सा तेल अपने गले के ऊपर थोड़ा सा लगाएंगे, जैसे मालिश करते हैं इस तरह करेंगे तो आप देखेंगे कि ये बहुत ही शानदार रिज़ल्ट देगा। बहुत मुजरब अमल है। आपकी जो खुश्क खांसी वाली तकलीफ़ है वो दूर हो जाएगी। अल्लाह ताला आपको शफ़ाए कामला अता फ़रमाएंगे। अल्लाह ताला आपको हर बीमारी से महफूज रखें। इसी के साथ इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफ़िज़।